गाइस व्हाट्स अप एवरीबॉडी, वेलकम टू द न्यू वीडियो। और गाइस मुंबई में पूरा पानी भर चुका है। गाइस आपको बता दूं कि एक्सटेंट अमाउंट ऑफ रेनफॉल हमारे विरार में हो रही है। विरार आपको पता होगा, मुंबई में एक जगह है विरार, तो पता होगा बस यही विरार। तो वहाँ पे बहुत जाएगा। इस मुंबई का मेरे को हालत नहीं पता, अभी न्यूज़ लगा नहीं सकता क्योंकि लाइट चली गई है। क्योंकि लाइट चली नहीं गई है, लाइट को निकाल दिया गया है क्योंकि एक्सटेंट अमाउंट ऑफ मतलब वाटर लॉगिंग हो चुका है हमारे कॉलोनी के अंदर। और मैं अपने घर से देख रहा हूँ, मेरे विंग के नीचे जाता हूँ तो विंग के पैरों के मतलब जैसे विंग उतरते हम लोग, पूरा पानी थाइस तक आ चुका है गाइस। इतना पानी घुस चुका है, लोगों के घरों के अंदर पानी घुस चुका है। बहुत बहुत गंदी हालत हो चुकी है हमारी। और आप मेरे सामने देख सकते हैं कि गाइस ये हमारे सामने एक दलदल टाइप है, वो उसका पूरा पानी वो दूसरे रोड पे चला गया है, तो वो साइड के एक रोड पे चला गया है। तो गाइस बहुत एक्सटेंट अमाउंट ऑफ रेनफॉल हो रही है। गाइस आप देख सकते हैं कि मैं अंधेरे में हूँ। अब अंधेरे का मतलब ये नहीं है कि हमारे घर पे इन्वर्टर नहीं है, इन्वर्टर है, लेकिन इतना पानी देख के ओके, इतना पानी भर चुका है क्योंकि हमको लगता नहीं है कि ये पानी सुबह तक चला जाएगा। अभी मैं आपके लिए बस लाइट एक बार चालू करके देखता हूँ। लाइट है ही नहीं गाइस, ब्लिंक होना चाहिए, ब्लिंक नहीं हो रहा है। हमारे घर पे इन्वर्टर है बाय द वे, लेकिन लाइट गवर्नमेंट ने निकाल दी है। तो इतना एक्सटेंट अमाउंट ऑफ बारिश गिर रहा है बारिश, बहुत ज़्यादा बारिश है। अब क्या करेंगे? अब ये व्लॉग तो हमको घर पे ही कुछ तो करना पड़ेगा। कि लोगों की स्कूटी देखिए, वो देखिए मेरे सामने एक एक्टिवा और एक साइकिल है, वो आप देख सकते हैं, उसके अंदर पूरा पानी चला गया है। वहाँ पे एक कार है, उसके अंदर पूरा पानी चला गया है। अभी और थोड़ा जाएगा तो उसके डोर के अंदर पानी चला जाएगा। वो पेड़ ऐसा गिर चुका है, ये दूसरा पेड़ भी गिरने को आया है, वो पेड़ गिर चुका है, उस साइड का पेड़ गिर चुका है। और ये मतलब पूरा ये आपको देख के आपको पता, आपको लग रहा है कि ये तालाब है, ये तालाब नहीं है गाइज, ये क्रिकेट ग्राउंड है। यहाँ पे हमारे क्रिकेट के मैचेस होते, टूर्नामेंट्स होते, और वो ग्राउंड पूरा पानी के अंदर चला गया गाइस, पूरा पानी के अंदर। अब देख सकते हैं गाइस इतनी गंदी वाटर लॉगिंग हो चुकी है और अभी तक बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही है गाइस। इसको बोल दो कि क्या मतलब हमारी हालत हो गई है। बोलो, काम करते में बोलो तो हाय तो कर दो कम से कम। अरे हाय हाय बोलो। ऐसा मेरे को आशीर्वाद दो। मेरी दादी प्यारी दादी का प्यार यार गाइस, दादी सच्ची में होनी चाहिए। ये अंकल से थोड़ा हम पूछते हैं कि क्या मतलब, ये तो ग्राउंड फ्लोर पे रहते, तो ग्राउंड फ्लोर की हालत बहुत गंदी है। और बोलिए कि हालत तो अभी बहुत खराब हो रही है, हम अभी टेंशन में आ रहे हैं, अभी पानी ना भूल जाए घर के अंदर। वही गाड़ियाँ देखिए, अभी तो गाड़ियों के अंदर भी बाइक के टायर आधे आधे डूब रहे हैं। तो आज तो अंकल बहुत ज़्यादा हो गया ना बारिश। अभी तो आज तो ऐसा सिचुएशन आ गया कि ऊपर वाले माले वाले को हमको रिक्वेस्ट करना पड़ेगा कि भाई हमको आज आपके घर में समा दीजिए। देखते हैं अभी कितना कौन, अभी देखते हैं बारिश कम होती है कि नहीं, लेकिन कल रात से गाइस गिर रही है बारिश। और भगवान के आगे कुछ नहीं हो सकता। ये बराबर बोले अंकल आप। ओके तो गाइस मैं जाता हूँ अभी ऊपर जाता हूँ। देखिए गाइस पूरा, मैं आपको कहा था कि पानी के अंदर मत जाओ क्योंकि पानी के अंदर बहुत गंदे जर्म्स होते हैं और उससे आपको बहुत गंदी डिजीजेज हो सकती है। आप देख सकते हैं ना, जहाँ पे लोग खड़े हैं वो फुटबॉल का टर्फ है, और वहाँ से मेरे दोस्त चिल्ला रहे क्या कर रहे हैं क्या पता। पानी देखिए आप गाइस, मैं पूरा अभी पानी के अंदर हूँ, देख सकते हैं पूरा पानी के अंदर हूँ। गए बार की तरह ये तो बहुत गंदा बारिश है। अभी हम जाते हैं भाई, मेरे को यहाँ पे कुछ छी यार गाइस, क्या मतलब बहुत गंदा पानी भर गया है। नींद बहुत आ रही है गाइस, इतनी गंदी नींद आ रही है। हम जाके ना कॉफ़ी बनाते हैं। डाल के पीते, और वो मुझे अच्छी लगती है पीने के लिए, तो हाँ, आप भी पी सकते हैं।
गाइस चलो फिर, वीडियो थोड़ा बड़ा हो चुका है। अब घर पे क्या करूँ मैं अकेले, अब तो पढ़ाई करूँगा और क्या। बुक्स भी निकाल के रख दी है, तो अभी पढ़ाई करते हैं। फिर आपको मिलता हूँ मैं कल दूसरे और अनोखे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय गाइस। व्हाट्सएप पे ना एक वीडियो आया है ट्रेन का, तो लोग ट्रेन में कैसे आज जा रहे हैं, आपको दिखाता हूँ वो वीडियो पे। तो गिर जाएगा,